अरे वो यार स्पोर्ट्स बाइक ले ली। हाँ यार। कॉन्ग्रेचुलेशंस। कि कमर भाई, दर्द तो होगा अब। अरे भाई कमर दर्द उनको होता है जिनको चलानी नहीं आती, जिनको बैठना नहीं आता। इसमें बैठने का तरीका होता है यार। कैसे बैठेगा? ऐसे बैठेगा कि भाई जो पैर होते हैं ना उनको बिल्कुल चिपका के रखना होता है टैंक से। जो वेट होता है ना वो सेंटर में होना चाहिए, हाथों पे नहीं। हाथों पे वजन दोगे या तो यार हाथ भी दर्द होंगे, कमर भी दर्द होगी। बैठने का तरीका होता है, इसको यहाँ पे पकड़ के रखो टैंक को। टैंक से ज्यादा ग्रिप मिलेगी, साथ में कॉर्नरिंग भी यार टैंक से ही होती है। थोड़ा लाइट रखो यार हाथों को, ऐसा नहीं है कि भाई पूरा ही चिपक के रखना है यार। मजे से चलाओ, कंफर्टेबली चलाओ। हाँ अब तो ले ली है तूने स्पोर्ट्स बाइक, चोचले भी तो पूरे करेगा ना। ठीक है भाई, तेरी मर्जी, तू चला, मजे ले। मजे तो आ ही रही है भाई, तू अपनी ओर चला फटफटिया।